بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاه الصبح فقال فاقبل على الناس فقال بين رجل يسوق بقره فركبها وضربها فقالت بقره انا لم نخلق لهذا انا لم نخلق لهذا انما خلقنا للحرث فقال الناس سبحان الله تكلم بقره فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اؤمن بهذا انا وابو بكر وعمر فقال بين رجل في غنم بين رجل في غنم اذ اذى الذئب فذهب بشاة فطلب حتى استنقذها منه فقال له الذئب من هذا استنقذتها مني فمن لها يوم السبع يوم لا راعي لها غيري فقال الناس سبحان الله اتكلم ذئب فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اني اؤمن بهذا انا وابو بكر وعمر رواه البخاري ابھی ایک طویل روایت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے جس روایت سے بہت ساری باتیں ہمیں سمجھ میں آتی ہیں دیکھیے کتاب و سنت سے اللہ رب العالمین کے کلام سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے اگر کوئی چیز ثابت ہو جاتی ہے تو بھلے ہی وہ چیز ہماری سمجھ میں کیوں نہ آئے ہماری سمجھ میں گرچہ وہ چیز نہ آتی ہو ہمیں چاہیے کہ اس چیز پر ہم مکمل یقین اور ایمان رکھیں ایسا معاملہ ہے قرآن مجید کے اندر آپ دیکھیں گے بہت ساری باتیں احادیث کے اندر آپ دیکھیں گے ایسی کہ آج کی سائنس ان چیزوں کو نہیں مانتی ہے آج کا انسانی جو علم ہے جس کا اپنا ایک محدود دائرہ ہے لیکن انسان اسی دائرے کو سب کچھ سمجھ کر بیٹھ چکا ہے اور سائنس کے اندر جب چونکہ وہ چیز نہیں آتی انسان اس چیز کو مانتا نہیں ہے لیکن ہمیں یہ بات تسلیم کرنی پڑے گی کہ انسان کی اپنی عقل کا دائرہ بڑا محدود ہے اللہ رب العالمین نے جو عقل ہمیں دی ہے جو بھی اعضائے جسم ہمیں دیے ہیں یہ اعضائے جسم یہ عقل یہ آنکھیں یہ کان یہ ہاتھ یہ آخرت کے لیے نہیں بنے ہیں اللہ رب العالمین کے غیبیات کو اللہ رب العالمین کے علم کو اور اخروی چیزیں غیب سے تعلق رکھنے والی چیزوں کو سمجھنے کی صلاحیت اس عقل میں نہیں ہے اور ان ساری چیزوں کو دیکھنے کی صلاحیت ان آنکھوں میں نہیں ہے اس کے بارے میں سننے کی صلاحیت ان کانوں میں نہیں ہے سمجھ میں آ رہی ہے بات تو اس چیز پر انسان کو چاہیے کہ وہ یقین رکھے اس پر اس کا ایمان ہو یہاں پر چلیے اس حدیث کو ہم دیکھ لیتے ہیں اس کے بعد انشاءاللہ مزید ہم باتیں کرتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم مسجد میں تھے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں صبح کی نماز پڑھائی صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الصبح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح کی نماز پڑھائی فاقبل علی الناس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی طرف رخ کر کے بیٹھ گئے تو یہاں سے ایک بات سب سے پہلے یہ معلوم ہوئی کہ امام صاحب جب نماز پڑھائیں تو ادھر ہی منہ کر کے نہ بیٹھ جائیں بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھاتے تھے تو لوگوں کی طرف منہ کر کے بیٹھ جاتے تھے تو سب سے پہلے تو آج معاملہ یہ ہوتا ہے سنت کے خلاف کہ نماز پڑھانے کے بعد امام صاحب ادھر ہی منہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں اور نہ کہ صرف یہ کہ ادھر منہ کر کے بیٹھتے ہیں بلکہ دعا شروع کر دیتے ہیں اور جو کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے بلکہ آپ سے کیا ثابت ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ نماز پڑھانے کے بعد لوگوں کی طرف رخ کر کے بیٹھ جاتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز پڑھائی لوگوں کی طرف رخ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ گئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا کہ پہلے زمانے میں ایک آدمی تھا رجل یسوق بقرتن وہ آدمی تھا ایک گائے کے ساتھ جا رہا تھا فرقبہا اور اس گائے پر سوار ہو گیا پرانے زمانے کی بات بنی اسرائیل کے دور کی بات وہ گائے کے ساتھ جا رہا تھا گائے کے اوپر چڑھ کر بیٹھ گیا فرقبہا اور فضربہا
और वो गाय के ऊपर पहले तो सवार हुआ, बाद में अब गाय चूंकि शायद वो चाहता था कि और तेज चले वगैरह, तो इसीलिए उसने गाय को मारना शुरू कर दिया। गाय को उसने मारा, जैसे ही वो सवार हुआ और उसने गाय को मारना शुरू कर दिया, फकाल लहू बकरतुन, गाय ने उससे कहा, गाय ने उससे क्या कहा, इन्ना लम नखलुक लिहादा, हम सवारी के लिए नहीं बनाए गए हैं। गाय ने उसे क्या कहा, हम सवारी के लिए नहीं बनाए गए हैं, इन्नमा खुलिकना लिल हर्स, हम तो खेती बाड़ी के लिए बनाए गए हैं, हम तो खेती बाड़ी के लिए बनाए गए हैं, गाय ने उससे कहा। तो फकाल अन्नास सुभान अल्लाह, लोग कहने लगे सुभान अल्लाह, तकल्लमा बकरतुन, एक गाय ने बात की, एक गाय ने बात की। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा पता है, अल्लाह के नबी ने कहा उमिनु बिहादा अना व अबू बकर व उमर व मा हुमा थम्मा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्यों नहीं, मेरा इस बात पर ईमान है, मैं इस बात को मानता हूं, मेरा इस बात पर ईमान है, अबू बकर का भी ईमान है, उमर का भी ईमान है, मैं इस बात को मानता हूं, अबू बकर भी मानते हैं, उमर भी मानते हैं, वमा हुमा सम्मा, वहां पर अबू बकर भी मौजूद नहीं थे, उमर भी मौजूद नहीं थे रजी अल्लाह अन्हुमा। क्या है ये दोनों नाम, सुभान अल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अल्लाह के नबी हैं सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, लेकिन ये जो दो नाम मैंने आपके सामने पढ़े, सुभान अल्लाह, अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन शेखैन की रिफाकत अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत में हमें नसीब फरमाए। सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हम गुनहगारों को जन्नत में दाखिला नसीब फरमाए, उसके बाद ये लोग हजरत अबू बकर हजरत उमर रजी अल्लाह अंबिया के बाद सबसे ज्यादा जिनसे हमें मोहब्बत होनी चाहिए ये लोग हैं, ये सहाबा हैं हजरत अबू बकर और उमर। अल्लाह के नबी को कैसा भरोसा है देखिए, उनके ईमान पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसा भरोसा है, कैसी मोहब्बत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रही होगी और कैसा ईमान उनका रहा होगा और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे कैसा भरोसा रहा होगा, गरचे वो दोनों वहां मौजूद नहीं है। अल्लाह के नबी ने कहा कि मैं मानता हूं, मुझे ईमान है, अबू बकर को भी ईमान है, उमर को भी ईमान है, वमा हुमा सम्मा, जबकि वो दोनों वहां पर मौजूद नहीं थे जब अल्लाह के नबी ने ये बात बयान फरमाई। सुभान अल्लाह, कितनी बड़ी बात। फिर अल्लाह के नबी ने मजीद फरमाया, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया कि फबैनमा रजुलुन फी गनमिही, एक आदमी था वो अपनी बकरियां चरा रहा था, उसी जमाने में, पुराने जमाने में क्या था, एक आदमी बकरियां चरा रहा था। आज भी इस तरह का मामला होता है कि हमने सुना है बकरियों के पीछे बाज दफा ये जो खेतों में दूसरे भेड़िए या फिर इस तरह की दूसरे जो जानवर होते हैं बकरियां उठा ले जाते हैं, इस तरह से मामला है। तो एक आदमी अपनी बकरियां चरा रहा था, इतने में कि इद अदद्दिब फज़हब बिशातिन, एक ज़िब यानी भेड़िया आया, आदमी बकरियां चरा रहा है, भेड़िया आया, भेड़िया आकर एक बकरी को उठा ले गया, एक बकरी को उठा ले गया। अब जो बकरी का जो निगरान था, जो चरवाहा था, वो उसके पीछे पड़ गया, उसके पीछे पड़ गया, हो सकता है उसके हाथ में कुछ लाठी वगैरह हो, जाकर ऐसे तैसे करके भेड़िए के चुंगल से उसने हत्ता का अन्नहु इस्तंकदहा मिन्हु, यहां तक के उसने गोया उस बकरी को उस भेड़िए के चुंगल से छुड़ा लिया, उस भेड़िए के चुंगल से बकरी को छुड़ा लिया। भेड़िए को आया गुस्सा, भेड़िए को गुस्सा आया, फकाल लहु ज़िब, तो भेड़िया उसकी तरफ मुड़ा, उस चरवाहे की तरफ, और कहा कि आज तो तूने उसे छुड़ा लिया है, हादा इस्तंकस्तहा मिन्नी, तूने आज तो इस बकरी को मुझसे छुड़ा लिया, लेकिन मन लहा यौम सबई यौम ला राईय लहा गैरी, उसने कहा कि इस बकरी को उस दिन मुझसे कौन छुड़ाएगा, उस दिन हम भेड़ियों से बकरियों को कौन छुड़ाएगा, जो दिन कोई इनका चरवाहा नहीं होगा सिवाय हमारे। यानी कयामत का दिन आने वाला है, एक ऐसा दिन आने वाला है जब जानवर छुटे फिरेंगे, इंसान को अपने ऊंटों की कोई परवाह नहीं होगी, अपनी बकरियों की कोई चिंता नहीं होगी, आदमी को अपना लगा होगा, बकरियां जानवर कीमती चीजें इस तरह से छुटी फिर रही होंगी। ऐसे में जंगली जानवर वैदल वहूश हुशरत, कहा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जब जंगली जानवर दरिंदे जमा किए जाएंगे, शहरों में आ जाएंगे और वो इन बकरियों को हमला करना शुरू कर देंगे, उस दिन इन बकरियों को हमसे कौन छुड़ाएगा, इस तरह से वो जो चरवाहे को ये भेड़िया कहता है। फिर लोगों ने कहा फकाल अन्नास सुभान अल्लाह तकल्लमा ज़िबुन, ज़िबुन तकल्लमा, ज़िबुन यतकल्लमु, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों ने कहा कि हाँ भेड़िए ने बात की, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उमिनु बिहादा अना व अबू बकर व उमर, क्यों नहीं, मैं इस बात को मानता हूं, अबू बकर मानते हैं, उमर मानते हैं, व मा हुमा सम्मा, वो दोनों वहां पर मौजूद नहीं थे। फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही बात कही। तो यहां पर सबसे पहले इस हदीस से दो बातें मालूम हुई, एक ये कि अगर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम कुछ कह दें,
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर बात साबित हो जाए सनदन, सही बात अगर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अगर साबित होती है, चाहे वो बात कितनी ही अक्ल के मुतआरिज नजर आती हो, अक्ल के खिलाफ नजर आती हो, हमारा ईमान उस बात पर है, हमारा ईमान उस बात पर बिल्कुल किसी शक के बगैर हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा हर बात को मानते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि रात को जिब्रील आए तो आए, अल्लाह के नबी ने कहा कि हम बैतुल मक़दिस गए, बुराक लेकर आए थे हम, उसके बाद बैतुल मक़दिस का हमने सफर किया, हमने माना, हमने देखा नहीं लेकिन हमारे नबी ने कहा है, बुखारी मुस्लिम से साबित है, सही सनद से साबित है, हमने माना। उसके बाद अल्लाह के नबी ने कहा कि मैंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा, तो यकीनन अल्लाह के नबी ने हजरत मूसा को उनकी कब्र में नमाज पढ़ते हुए देखा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि मैं अंबिया के इकराम से मैंने मुलाकात फरमाई, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखा, हजरत ईसा को देखा, हजरत मूसा को देखा, दीगर नबियों को देखा, उन सबकी मैंने इमामत फरमाई। अगर अल्लाह के नबी ने कहा है इमामत फरमाई तो इमामत फरमाई। अब आदमी का अक्ल, दुनिया के सवाल, अरे अंबिया इकराम कैसा आए होंगे, अंबिया जिस्म के साथ आए होंगे या अंबिया रूह के साथ आए होंगे, अंबिया अगर उतना वहां पर जमा हुए होंगे तो लोगों को क्या खबर हुई होगी क्या नहीं, बहुत सारे सवालात हमारा अक्ल उठा सकता है, लेकिन इन सवालात को उठाने की कोई जरूरत नहीं है। हमारे नबी ने फरमाया है कि हमारे नबी ने अंबिया की उस रात इमामत फरमाई है तो फरमाई है। उसके बाद इमामत फरमाई, फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले आसमान पर गए, आदम अलैहि सलाम से मुलाकात आपने की, फिर दूसरे आसमान पर गए, हजरत ईसा अलैहि सलाम और हजरत यहिया से मुलाकात की, तीसरे आसमान पर गए, यूसुफ अलैहि सलाम से मुलाकात की, चौथे आसमान पर हजरत इदरीस अलैहि सलाम से मुलाकात की, पांचवें आसमान पर गए, वहां पर और दीगर नबियों से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुलाकात की, छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहि सलाम से मुलाकात की, उसके बाद सातवें आसमान पर हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुलाकात फरमाई, और हजरत हारून अलैहि सलाम से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पांचवें आसमान पर मुलाकात की। ये सारी मुलाकातें हुई, फिर उसके बाद मजीद अल्लाह के नबी गए सिदरतुल मुंतहा, सारी के सारी मामलात एक रात में, एक रात में इतना बड़ा सफर, ये हजारों लाखों करोड़ों किलोमीटर्स का नहीं, उससे भी बढ़कर अगर कोई फिगर है, इतना बड़ा सफर आपने किया है, लेकिन इस बात पर हमारा ईमान है कि नहीं है? हमारा ईमान है, सुभान अल्लाह, हमारा ईमान है। क्यों? हमारे नबी ने कहा, हमारे लिए इतना काफी है। यहां पर हमारे नबी कहते हैं कि गाय ने बात की है तो की है, हमारे नबी ने कहा कि पत्थर ने सलाम किया है तो किया है, समझ में आ रही बात? हमारे नबी जो कहते हैं हमारे लिए उतना काफी है, हमारी अक्ल में वो बात आए जरूरी नहीं है। गाय ने बात की तो बात की, भेड़िए ने बात की तो बात की। अल्लाह के नबी ने कहा कि मैं इस बात को मानता हूं, तुम्हें भी चाहिए कि तुम इस बात को मानो, क्योंकि अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनका ईमान हमारे लिए मेयार है, उनका ईमान हमारे लिए मेयार है, सहाबा का ईमान हमारे लिए मेयार है, ये सहाबा थे, सुभान अल्लाह। सबसे पहली बात, दो बातें इस हदीस से हमें मालूम होती हैं, एक ये कि चाहे हमारी अक्ल में बात आए या ना आए, अगर उस बात की सेहत साबित हो गई, कुरान से वो बात साबित है, अहादीस से, सही अहादीस से वो बात साबित है, तो हमारा सर वहां पर झुक जाता है, हम उस बात को मान जाते हैं, एक बात। दूसरी, आप देखें हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला का क्या मर्तबा था, क्या मकाम था, कि एक आदमी रश्क करे, क्या ये लोग थे, कैसे ये दोनों होंगे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला उमर रजी अल्लाह तआला, और क्या मोहब्बत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनसे रही होगी, सुभान अल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक मर्तबा हजरत अमर इब्ने आस रजी अल्लाह तआला ने पूछा, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, मन अहब्बुन नास इलैका या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको लोगों में सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है? दुनिया में इतने लोग हैं, आदमी को सबसे ज्यादा मोहब्बत लोगों में बाज दफा किसी को अपने बच्चों से होती है, बीवी से होती है, भाई बंदों से होती है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत अमर इब्ने आस ने पूछा कि स्पेसिफिकली बताइए कि आपको दुनिया में जितने लोग हैं उनमें सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा, आप ने फरमाया قال عائشہ, عائشہ से मुझे सबसे ज्यादा मोहब्बत है, सुभान अल्लाह। फिर हजरत अमर इब्ने आस कहते हैं मिनर रिजाली मर्दों में, قال ابوها, अल्लाह के नबी ने कहा उसका बाप, ठीक है, औरतों में सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे, हजरत आयशा से, मर्दों में उसका बाप यानी उनके अब्बा हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला, हजरत अमर इब्ने आस कहते हैं सुम्मा मन, फिर उसके बाद कौन, قال عمر, फिर उमर, तीन लोगों का जिक्र अल्लाह के नबी ने किया है, आयशा जो हम सबकी माँ है, सुभान अल्लाह, हम सबकी माँ आयशा रजी अल्लाह तआला ना, औरतों में सबसे ज्यादा आपको उनसे मोहब्बत थी, और मर्दों में जब पूछा गया तो अबू बकर से, फिर कहा गया फिर कौन, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा उमर रजी अल्लाह तआला, बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अबू बकर से और उमर से, ठीक है। इस तरह से आज जो हमारा मामला होता है कि हम जिन लोगों से मोहब्बत करते हैं, हमारे दोस्त अहबाब, हर एक लिए एक कंपनी होती है, हर एक एक कंपनी है जिनके साथ हम उठते हैं बैठते हैं, चाय पानी पीते हैं, जाते आते हैं, अल्लाह के नबी की कंपनी कौन सी साहब? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कंपनी क्या थी? ये दो और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या हदीस, क्या दलील? सुभान अल्लाह, कितनी प्यारी दलील है। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं। फिर से बुखारी की हदीस, हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया, हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को शहीद कर दिया गया है, हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को कफना दिया गया है, कफन में लपेट दिया गया है, लोग आ रहे हैं, हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के लिए दुआ कर रहे हैं, वहां पर दरूद पढ़ रहे हैं लोग, और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के लिए दुआ कर रहे हैं। इतने में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु वहां पर पहुंचते हैं, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की लाश मुबारक है वहां पर। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु आए, आकर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने गोया के खिताब किया, लोग भी सुन रहे थे, गोया के हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु इस बात को सबको सुनाना चाह रहे थे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि आपके बाद दुनिया में कोई ऐसा बचा नहीं है कि जिसे देखकर, जिसके आमाल को देखकर मैं ये ख्वाहिश करूं कि उसके जैसे मेरे आमाल हों, उसके जैसे मेरे आमाल हों, और उन आमाल के साथ मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन से मुलाकात करूं। आपके बाद कोई बचा नहीं है, आपके बाद कोई बचा नहीं है, और मैं अय्युल्लाहि अन यजअलकल्लाहु मअ साहिबैक, अय्युल्लाह अन यजअलकल्लाहु मअ साहिबैक, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अपने साथियों के साथ, आपके दोनों साथियों के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको जमा देगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन अब आपको इसके बाद कहाँ, किसके साथ जोड़ देगा? आपके दोनों साथी जो आगे चले गए हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको आपके दोनों साथियों के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन जमा दे, क्योंकि मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज्यादा कहते हुए सुना है, फ़दहबतु अना व अबू बकर व उमर, फ़दखलतु अना व अबू बकर व उमर, व खरजतु अना व अबू बकर व उमर। मैंने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हुए सुना है, मैं अबू बकर उमर गए थे, मैं और अबू बकर और उमर दाखिल हुए, मैं और अबू बकर और उमर निकले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने बहुत सुना है। तो ये दलील भी, आप जहां भी जाते थे अबू बकर उमर साथ होते, आप जहां भी दाखिल होते अबू बकर उमर साथ होते, जहां से निकलते अबू बकर उमर साथ होते, रज़ी अल्लाह अन्हुमा व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये मकाम था हजरत अबू बकर का, उमर का एक मरतबा। देखिए हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं। लोग क्या मुगालता देने की कोशिश करते हैं, लोग क्या फंसाते हैं, बिलखसूस ये शिये हजरात जो हैं क्या कहते हैं कि हजरत अली को अबू बकर उमर से बॉक्स था, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को अबू बकर और उमर से बॉक्स था, उनसे दुश्मनी थी, उनसे अदावत थी। कहाँ की अदावत है, क्या बात कर रहे हैं हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु। एक और हदीस, हजरत अली से ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हजरत अली बैठे हुए हैं, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु है, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम है के सामने से हजरत अबू बकर और उमर आ रहे हैं, हजरत अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु सामने से आ रहे हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन दोनों को देखा। हजरत अली से अल्लाह के नबी कहते हैं हादानि सय्यिदा कुहुल अहलिल जन्ना, ये दोनों जन्नत में दाखिल होने वाले मर्दों के सरदार हैं, अधेड़ उम्र के मर्दों के सरदार हैं, इल्लल मुरसलीन, सिवाय नबियों के, नबियों के अलावा जन्नत में पहले और पिछले जितने भी लोग जन्नत में जाएंगे, जितने भी लोग अधेड़ उम्र के जितने भी जन्नत के अंदर जाएंगे, सबसे पहले तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सारे लोगों को, चाहे एक आदमी बूढ़ा मरा हो, चाहे वो 50 साल की उम्र में मरा हो, 45 साल की उम्र में मरा हो, 70-80-100 साल की उम्र में मरा हो, सबको अल्लाह रब्बुल आलमीन 30-33 साल का कर देगा सबसे पहले तो। लेकिन जो नौजवान होंगे उनके सरदार कौन होंगे, जो नौजवान मरे थे उनके सरदार होंगे हजरत हसन और हजरत हुसैन रजी अल्लाह अन्हुमा, हसन व हुसैन सय्यिदा शबाबी अहलिल जन्ना, ये अल्लाह के नबी ने कहा। लेकिन जो लोग अधेड़ उम्र की उम्र में मरे थे, जो 40 साल की उम्र में, 45-50 साल की उम्र में मरे थे, इंतकाल कर गए थे, इनके सरदार कौन होंगे, हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु होंगे नबियों के अलावा। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को कहा, और ये भी कहा ला तुखबिरहुमा, इन दोनों को बोलो ना को ये बात मैं बोल रहा था, बोल अल्लाह के नबी ने यह कहा। इस हदीस को भी हम तक पहुंचाने वाले कौन है, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु है, जिनके बारे में यह कहा जाता है कि वो हजरत अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से दुश्मनी रखते थे, नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक। खैर, इस हदीस से बहुत सारी बातें हमें मालूम हुई कि एक गाय ने बात की, एक भेड़िए ने बात की, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बताया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, हमारा ईमान, हमारे नबी का ईमान, अबू बकर उमर का ईमान, इन सारी बातों के ऊपर, चाहे बात कैसी ही क्यों ना हो, अक्ल के कितने ही खिलाफ क्यों ना नजर आती हो, सारी की सारी बातों पर हमारा ईमान है, अगर बात की सेहत साबित हो गई तब, इस तरह का मामला। और उसके बाद हजरत अबू बकर और उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसी मोहब्बत थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन दोनों से कैसी मोहब्बत थी, और हम सबको भी चाहिए कि उन दोनों से वैसी ही मोहब्बत करें, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें कल जन्नत में इन सब की रिफाकत नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व आलिही व सहबिही व सल्लम तस्लीमन कसीरा।